ज्वाइन है जो बच्चे नहीं कर रहे हैं, उन्हें कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है कि मेल प्रॉपर या कुछ उनको ज्वाइन कैसे करना है, दे आर नॉट नोइंग इट? बिकॉज ऑलरेडी हाँ, वन मोर हैव ज्वाइन इट नाउ, 21 आर देयर इंक्लूडिंग मी, मीन्स 20 स्टूडेंट्स। ओके, माय वॉइस इज क्लियर ना? यस मैम, यस मैम, यस यस मैम, यस ओके। हाँ, सो हु इज टुडेज शुभम मॉनिटर? सर, यस मैम, शुभम, वेर इज शुभम? यस शुभम, स्विच ऑन योर कैमरा ऑल्सो बेटा। ओके, सो शुभम यू आर द मॉनिटर फॉर टुडेज क्लास, राइट? सो व्हाट यू हैव टू डू, ऑल दोज हु वांट टू से समथिंग दे शुड टाइप इट इन चैट बॉक्स। All of you are knowing how to use the chat box. I think in last class we discussed about it. Yes or no? Shubham? Yes, ma'am. Rajvardhan, beta, apna mic off karo. Very good. Okay. So, whatever you want to say in between the class, when means some presentation is going on, so you should type it in chat box, and then whomsoever will be the monitor, he or she will convey your message to me. Only the monitor will be allowed to unmute his mic. Others are not allowed to unmute their mic. After presentation, in between whatever we are doing, talking or discussing anything, at that time you can unmute. Or even if I am asking any question during the presentation by your name, अगर मैं किसी का नाम लेके कोई question पूछती हूँ तो आप उस वक्त अपना mic unmute करके बोल सकते हो. Okay? Yes. As I remember, up to this in our last class, in short we revised remainder theorem. है ना? हमने short में एक theorem का revision किया था. And as we have started second chapter, so many things we discussed in second chapter. So in short, whatever we have discussed, I am just explaining it in short. एक बार short revision. हमने सबसे पहले तो polynomial का meaning समझा था. Then we came to know what are the types of polynomials. Then about the degree of polynomial. Then about the zero of polynomial. And what is the meaning of zero of polynomial? Constant polynomial, quadratic, cubic, linear, right? Different types of polynomials we have discussed. Its definitions also we have discussed. Then we discussed that dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. This is applicable for simply numbers also, but here we are studying the polynomial, so it is applicable for polynomials also. So when one polynomial is divided by another polynomial, so one is dividend, one is divisor, right? इस तरह से हम लोग वो ने discuss किया था. और फिर division of polynomials से related ही we have studied two theorems, which are remainder theorem and factor theorem. And their proofs are not in your syllabus, मतलब उतना है in short में, बाकी उसका use जो है ज़्यादा, application of both the theorems are important. And you have solved some questions also on the basis of these two theorems. And you must have seen कि to solve the questions by using these two theorems are easier than long division method, right? In our last class we discussed about remainder theorem, factor theorem also already we have discussed. Now, I think by splitting middle term, how to factorize the polynomial, that also we have discussed. Now we are starting how to factorize cubic polynomial. Hitendra, kya experiment chal raha hai beta? Okay. Hana, only I think in this exercise, the last question which was left, the factorization of cubic polynomial. Am I right? Yes, ma'am. And so we have to learn how to factorize the cubic polynomial. So let's start it. How to do it? Just wait for a minute. I am going to explain it through a video. So just wait for a minute. I am going to present my screen. Then it will be played on the screen. Shubham, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो यू शुड कन्वे द मैसेज, है ना? बाकी तो आपको भी अपना माइक म्यूट ही रखना है. ओके, यस मैम.
Is it shown on the screen? You are presenting to everyone. Yes, ma'am. स्क्रीन पे आ रहा है बेटा? यस मैम। यस मैम। ओके। हाँ। नाउ दिस वीडियो इज कमिंग देयर। आ रहा है ये? दिख रहा है? अब yes, इसमें जो बेटा ये जो वीडियो है इसमें पूरा इंट्रोडक्शन से लेकर के आगे तक का एक्सप्लेन था, सो दैट पार्ट आई एम नॉट गोइंग टू प्ले इट अगेन बिकॉज ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड इट एंड वी नो इट. So today we want to learn how to factorize cubic polynomial. So only that I am going to explain through this video. So watch it. Just wait. Yes, this is what a cubic polynomial, and it is the first question of first part of question number 5 of this exercise, right? So what is the given polynomial? x cube minus 2x square minus x plus 2, and we have to factorize this cubic polynomial. So let's see how to factorize. So kya karte beta, isme ye jo constant term hoti hai iske hum factors pehle dekhte hain. So the constant term is 2, so then we have to find the factors of 2. Then what are the factors? 1 and 2. Shubham? Yes ma'am. हाँ, am I audible properly? Yes, ma'am. And the video is also clearly visible? Yes, ma'am. हाँ, अभी जब वीडियो में थोड़ा सा उन्होंने बोला था तो आवाज क्लियर थी? Yes, ma'am. हाँ, okay. So I am continuing. So what are the fact? हाँ, Sairam. Who is there? Ma'am, Hitendra. हाँ, what problem is there, Hitendra? इस पी एक्स का जीरो क्या होगा. नाउ यू आर नोइंग द मीनिंग ऑफ जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल. जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल मीन्स ये पॉलिनोमियल है एक्स में. So the value of x, we satisfied it means when we put that value in the given polynomial after solving, we get zero, right? So wo kya kehlata hai? Zero of the polynomial. So first factor jo hai, as it is cubic polynomial, so we will have three factors of it. So out of three factor, one factor we will find through trial and error method. So trial and error matlab pehle hum is constant term ko dekhte hai, iske factors ko try karte hai. तो एनी वन फैक्टर वी विल ट्राई. जैसे वन और टू यहाँ पे आया तो x इक्वल्स टू वन रख के इसमें देखेंगे. तो x इक्वल्स टू वन रखने पे अगर जीरो आता है तो x माइनस वन विल बी अ फैक्टर ऑफ दिस पॉलिनोमियल, है ना. ये हम सब पहले डिस्कस कर चुके हैं. तो फर्स्ट फैक्टर वी गेट इट बाय दिस. सो जस्ट वॉच द वीडियो एंड देन आई विल एक्सप्लेन द नेक्स्ट वन. मैम, हाँ मैम, साउंड इज नॉट क्लियर. मैम साउंड, हाँ बेटा साउंड कम आ रहा है. मैम आई नहीं रहा, आई नहीं रहा मैम साउंड. मैम म्यूट कर रखा है आपने. अच्छा साउंड मैंने किसे म्यूट कर रखा है? एक मिनट, एक मिनट सी. नहीं मैंने तो म्यूट नहीं किया है अपना स्क्रीन. मैम पर साउंड नहीं आ रहा है. अभी तो आवाज नहीं आ रहा है. अच्छा रुको देखते हैं एक मिनट. मैम मेरा ऑडियो ऑफ. हाँ मैम आपका आ रहा है. मैम अगर आप इस मीटिंग को काटेंगी तो मैम अगर आप है ना इससे अभी लेफ्ट होंगी तो पास में लिखा रहेगा प्रेजेंटिंग, उसमें जाएंगी तो नीचे ऑडियो का ऑप्शन रहता है, उसे ऑन करना पड़ेगा आपको. हाँ तो मेरा ऑडियो कैसे ऑफ हो गया? मेरा ऑडियो तो ऑन है बेटा. नहीं मैम सेटिंग इट ऑन. मेरा वीडियो ऑफ है, मेरा ऑडियो तो ऑन है. मैम अगर आप इस मीडियो को काटेंगी तो मैम पास में लिखा रहता है मैम प्रेजेंटिंग, वापस ऐड होते हैं तो मैम उसमें नीचे
आता है वॉइस का ऑप्शन प्रेजेंटिंग में। अच्छा रुको, लेट्स सी, देखते हैं। देखो ये यू आर प्रेजेंटिंग टू एवरीवन आ रहा है ना, अभी मैं इसमें जा रही हूँ फिर से। हाँ ओके, नाउ टेल मी कहाँ पर आ रहा है ऑप्शन। मैम आप रूम से लेफ्ट हो जाओगे तब आएगा, जैसे आपने अभी ज्वाइन किया होगा तब ज्वाइन टू आस्क लिखा रहता है ना, उसके पास में रहता है। बेटा मेरा ऑडियो, मेरी आवाज आ रही है ना अभी? इससे पहले जब ऑडियो ये वीडियो स्टार्ट किया था तब तो आवाज आ रही थी ना? नो मैम, नो मैम, तब भी नहीं आ रही। शुभम ने तो कहा कि आ रही है। मैम स्टार्टिंग से ही नहीं आ रही है, उसको पता ही नहीं पड़ता मैम क्या कहना है। अच्छा ऐसे कैसे, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है वो भी। ओके, कैन समवन टेल मी कि ये अभी कीबोर्ड के थ्रू हाउ कैन इंक्रीज द वॉइस ऑफ दिस सिस्टम। अभी मैं पीसी पे ले रही हूँ, इट्स नॉट ऑन लैपटॉप, आज मैं पीसी पे ले रही हूँ तो दैट्स व्हाई थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम आ रहा है। हाँ बोलो। यस मैम, उसके लिए आपको मीटिंग से हटना पड़ेगा तब जाके आवाज आएगी। ऐसे थोड़ी होता है, मीटिंग से क्यों हटना पड़ेगा? वो मैम मैंने जेस मीडियम में, ये साउंड है ना, ये साउंड तो फुल है। हाँ साउंड तो फुल है मैम। वो मैंने जेस सर से पूछा था तो उन्होंने मतलब मेरे को पीडीएफ दी थी, उस पीडीएफ में ये लिखा था पहले तो आप रूम से हटिए, जो स्टार्टिंग में अपन ज्वाइन करते हैं तो जो दो ऑप्शन आते हैं, ज्वाइन ऑप्शन और एक प्रेजेंट ऑप्शन, अगर प्रेजेंट पे दबाते हैं फिर क्या प्रेजेंट करना उसको चूज करते हैं, फिर नीचे आ जाता है ऑडियो का ऑप्शन, उसे ऑन करके ओके कर देते तो पूरी आवाज आ जाती है। तो अभी तो मेरा पूरा साउंड तो आना चाहिए क्योंकि अभी तो मैं, अच्छा तो यू आर सेइंग कि दैट फर्स्ट आई शुड कम आउट फ्रॉम द मीटिंग देन आई शुड जॉइन इट अगेन एंड देन। नो मैम, मैम जो आप जॉइन का ऑप्शन आता है तो मैम उसके पास में प्रेजेंट का ऑप्शन रहता है, वहीं पे रहता है। अच्छा तो उसके लिए तो पहले मुझे आउट होना पड़ेगा ना? यस मैम। आउट होके कैसे होगा भाई, यू आर प्रेजेंटिंग इसमें, एक मिनट यहाँ देखते हैं सेटिंग में कुछ अगर आवाज हो रहा हो तो। सेटिंग माइक्रोफोन यूएसबी तो ये आ रहा है, इसमें तो बराबर है, साउंड तो बराबर है। यू आर प्रेजेंटिंग के पास में यही कह रहे थे ना तुम प्रणव? मैम आपको के लिए हटना पड़ेगा। अच्छा, मैम आपने शायद ईयरफोन लगा रखा है। हाँ ईयरफोन तो लगा रखा है मैंने, तो कल भी तो लगाया था ना? नहीं तो ईयरफोन की आवाज तो आएगी, बट अभी एक बार और ट्राई करते हैं। चलो अभी आ रही है आवाज? नो मैम, नो मैम, नो मैम। अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, उसकी आवाज नहीं आ रही तो कोई बात नहीं है, मैंने ऑलरेडी तुम्हें एक्सप्लेन कर दिया है ना, और मैं तुम्हें उसके साथ साथ एक्सप्लेन करती जाऊंगी। लेट हिम राइट इट ऑन द बोर्ड है ना, जैसे ही वो सॉल्यूशन बोर्ड पे लिखते हैं देन आई विल एक्सप्लेन इट। ओके यस मैम। अभी तक तो एज ऑलरेडी आई हैव एक्सप्लेन्ड यू कि इसके जो पॉसिबल पहले तो एज इट इज क्यूबिक पॉलीनोमियल तो सो थ्री फैक्टर्स विल बी देयर एंड आउट ऑफ थ्री फैक्टर्स वन हाउ टू फाइंड फर्स्ट फैक्टर, ये जो है कांस्टेंट टर्म और इसको हम देखते हैं तो ये यहाँ पे एक्स क्यूब का जो कोफिशियंट है वो वन है तो टू इज डिवाइडेड बाय तो वन तो टू हो रहा है तो पॉसिबल ऑफ फैक्टर्स ऑफ टू ऑलरेडी आई टोल्ड यू वन प्लस माइनस वन और प्लस माइनस टू तो हम क्या करेंगे x की जगह पे या तो एक बार 1 रख के देखेंगे या 1 से अगर 0 नहीं मिलता है तो माइनस 1 रख के देखेंगे अगर उससे नहीं मिला तो 2 या फिर माइनस 2 रख के देखेंगे है ना और फिर जिस केस में भी अगर हमको एक 0 मिल जाता है तो फिर आफ्टर फाइंडिंग 1 0 ऑफ दिस पॉलीनोमियल और आफ्टर फाइंडिंग 1 फैक्टर ऑफ दिस पॉलीनोमियल व्हाट विल वी डू हम उस फैक्टर से या तो फिर इसको लॉन्ग डिविजन की मेथड से डिवाइड करके एक
क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ले आते हैं, तो यही अब ये एक्सप्लेन कर रहे हैं. ओके, यू जस्ट वॉच इट, इन बिटवीन आई विल ट्राई टू गेट इट्स वॉइस ऑल्सो. अच्छा, जस्ट गिव मी वन मिनट. इसमें नहीं हो पा रहा है पेस्ट, ये लैपटॉप पे हो जाता है एक्चुअली इस तरह से. तो फिर ना इसमें मैंने पहले भी ट्राई किया था तो ये प्रॉपरली इसमें पेस्ट नहीं हो रहा था. अदरवाइज व्हाट डू आई कॉपी द लिंक एंड देन आई प्ले द वीडियो, तो वॉइस उसमें बराबर से आती है. क्योंकि आपको परसों मैंने रिमाइंडर थ्योरम भी दिखाया था ना. यस मैम. हाँ, तो उसमें वॉइस की प्रॉब्लम नहीं आ रही थी ना. नो मैम, इसमें आ रही है, पता नहीं क्यों. लेट्स सी, अभी देखती हूँ मैं उसमें आवाज क्यों नहीं आ रही. हो गई है रेडी फॉर कॉपी. एंटर. ओके, नाउ वी विल सी. अभी देखते हैं इसको करके अगर प्ले हो जाता है वीडियो. अभी शायद आवाज क्लियर आएगी. हाँ, लेट मी चेक. अभी आवाज क्लियर आ रही है क्या? नो मैम. उसके लिए आपको प्रेजेंटिंग बंद करनी पड़ेगी. मैं बता देता हूँ. नहीं करनी पड़ेगी प्रेजेंटिंग. अच्छा, पहले तुम आपस में पहले डिसाइड कर लो. करके दिखाऊं क्या मैं? क्या करूं मैं? पहले स्टॉप शेयरिंग करो. ओके. हाँ यस मैम. पहले स्टॉप शेयरिंग किया मैंने. ठीक है, अभी ये मीटिंग पर आ गए. अभी बोलो मैम. मैम उसके बाद आपको क्या करना है? मैम ये ऑप्शन रहता है ना यहाँ पे, ये दो ऑप्शन है. हाँ मैम, उस पर आप प्रेजेंट पे दबाओगे ना? हाँ, बोलो. अभी मैं कर रहा हूँ इसलिए ऐसा हो रहा है. हम्म. जब आप उस प्रेजेंट पे दबाओगे तो आप आपका आपको बीच वाले ऑप्शन में जाने के बाद नीचे आ रहा होगा ऑप्शन स्क्वायर बॉक्स में ऑडियो का, उसको दबाना है इसमें जाने के बाद. ये वाला? हाँ ये वाला. ये वाला तो ये वाला ऑन ही है बेटा मेरा. ये देखो, ये रहा, ये वही है जो यहाँ दिख रहा है ना. ये एक ऑडियो का है, ये कॉल का है, ये वीडियो का है. तो ये ऑडियो का ऑन है, देखो टर्न ऑन. ये मेरा माइक्रोफोन ऑन है. अभी मैं इसको ऑफ करूंगी तो मेरी आवाज नहीं आई ना. अभी जब मैंने बोला था. यस मैम, वो सेटिंग तो सेटिंग सर ने बताई थी इसलिए. हां, ये यहां से करना बेटा ये तो. हां, क्योंकि इससे बाहर निकल गए तो फिर तो मीटिंग से बाहर हो जाएंगे. और जब मीटिंग से बाहर हो गए तो प्रेजेंट किसको करूंगी मैं? वहां से प्रेजेंट करोगे तो हो जाता है. तुमने ट्राई किया है? दो दो बार. अच्छा, किसके साथ मीटिंग फिक्स की थी तुमने? नकुल के साथ. चलो एक बार ट्राई करते हैं. ओके, कोई दिक्कत नहीं है उसमें. तो फर्स्ट ट्रायल ली. मुंह दुख गया यार बोलते बोलते. तू अपना म्यूट रख बस. हाँ ज्यादा होशियार आदमी है भैया, क्या कर सकते हैं.
सही है। हाँ अभी आ रहे हैं आवाज। डोंट लीव द मीटिंग, आई हैव नॉट टेकन योर अटेंडेंस येट। साइराम एवरीवन, श्याम साइराम मैम, साइराम मैम, श्याम साइराम मैम, साइराम मैम। हाँ नाउ माय स्क्रीन इज विजिबल, आ रहा है ना? हाँ अभी देखते हैं, आप वीडियो प्ले कर दे। मॉनिटर कहाँ चला गया मैम? यहाँ पर हूँ। हाँ सो मॉनिटर शुड स्पीक, अदर्स शुड कीप देयर माइक्स ऑफ। यस मैम। सो नाउ दिस वीडियो इज गोइंग, अभी देखना मुझे शुभम बताना आवाज आ रही है या नहीं। यस मैम। शुभम आ रहा है अभी आवाज? नो मैम। अभी भी नहीं आ रहा है मैम, वो हैंग हो गया। क्या हैंग हो गया वीडियो मैम? इसमें मैम आ रहा है आप प्रेजेंटिंग को बस आ रहा है। अच्छा बाकी ये वीडियो नहीं दिख रहा है स्क्रीन पे? नो मैम। नो मैम। ओहो अब तो और नया हैंग हो गया। चलो एक बार फिर से इसको। हाँ बोलो। यस
हाँ समवन वांट टू से समथिंग issues I just because of some technical issues I was out now again I am in okay so 9 of 23 how many are here right now 24 I am going to take your attendance okay your attendance is taken ओके यू कैन सी योर अटेंडेंस हियर इसमें बेटा टाइम भी आ जाता है कि कौन कितने समय पर है कौन नहीं है देख सकते हो Am I audible? Yes, ma'am. Ma'am. Okay. आज तो कुछ टेक्निकल इशू हो रहा है इसमें अभी देखते हैं टुडे बिकॉज टुडे आई एम नॉट टेकिंग इट विद माय लैपटॉप टुडे आई एम टेकिंग विद सम अदर डिवाइस सो आई एम नॉट फैमिलियर विद दिस डिवाइस दैट मच सो दैट्स व्हाई इट इज गेटिंग वी आर गेटिंग दिस प्रॉब्लम अभी आ जाएगा मेरा लैपटॉप आज तो वी विल नॉट हैव दिस प्रॉब्लम इन आवर नेक्स्ट क्लास ओके तो आज थोड़ा सा एडजस्ट कर लो तो दो आई एम ट्राइंग कंटिन्यूअसली इफ समवन एल्स कैन कम कैन से एनी सॉल्यूशन सो यू आर वेलकम अगर किसी को कुछ पता है कैसे कर सकते हैं तो बताओ मैं जेएस सर की पीडीएफ भेज दूंगा वो अलग है बेटा तुम लोग जिससे करते हो ना तो भी भेज देना मुझे ओके नो प्रॉब्लम हाँ बेटा बोलो मैम आप ये यूट्यूब की लिंक किसी को भेज दीजिए वो है ना स्क्रीन प्रेजेंटिंग करके वीडियो दिखा सकता है दूसरों को अच्छा अब यूट्यूब की लिंक तो अजय मैथ्स क्लिनिक पे जाकर देखना उसमें टाइप करना एनसीईआरटी क्लास 9th मैथ्स एक्सरसाइज 2.4 तो मैम आपका वॉइस नहीं आ रहा है मैम आपकी आवाज नहीं आ रही है मैम बिल्कुल नहीं आ रही आवाज तो मैम म्यूट फोन में
मैम आपका साउंड नहीं आ रहा है। भाई मत फूक। राजवर्धन प्रेजेंटिंग कर, जिसके पास लैपटॉप है प्रेजेंटिंग कर देंगे। साइरम स्टूडेंट्स अभी आ रही है आवाज? यस मैम। ओके तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आई विल टेक योर अटेंडेंस, है ना, क्योंकि अभी मुझे 23 स्टूडेंट्स दिख रहे हैं इसमें, तो आई विल टेक योर अटेंडेंस। ओके हाँ बेटा अब बताओ, अभी क्यूबिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन समझ रहे थे हम, है ना, तो उसको फैक्टराइज करने के लिए मैं अभी सिंपली तुम्हें एक्सप्लेन कर देती हूँ, देन वी विल टेक इट अगेन वंस अगेन इन अवर नेक्स्ट क्लास, यू नीड नॉट वरी अबाउट इट। ओके आई विल एक्सप्लेन इट अगेन, बट इन शॉर्ट यू शुड लर्न द मेथड हाउ टू फैक्टराइज इट। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, जो भी कॉन्स्टेंट टर्म होती है, कॉन्स्टेंट टर्म, नाउ यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ कॉन्स्टेंट टर्म, व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स जो भी लास्ट में बिना वेरिएबल की टर्म होती है, दैट इज कॉल्ड कॉन्स्टेंट टर्म। जैसे अभी जो क्वेश्चन हम देख रहे थे, इन दैट टू वॉज द कॉन्स्टेंट टर्म, राइट। अब टू को जो एक्स क्यूब का कोफिशियंट है, एक्स क्यूब का कोफिशियंट उस क्वेश्चन में क्या था, फर्स्ट क्वेश्चन में वन है, तो टू को वन से डिवाइड करेंगे, वी विल गेट टू। अब टू के हम फैक्टर्स देखें तो फैक्टर्स आर प्लस माइनस वन एंड प्लस माइनस टू। तो ऐसे By trial and error method we find first factor. तो x equals to अगर plus one उस polynomial में रखते हैं, then you get अगर zero आता है तो you will say कि x minus one is a factor of the given polynomial. और अगर नहीं आता है तो हम वो फिर नहीं लेंगे। तो x की जो भी value रखने पे हमको zero मिलता है, तो that one will be a zero of the polynomial. अगर मान लो two रखने पे मिलता है, तो x minus two factor होगा। अगर माइनस टू रखने पे मिलता है तो एक्स प्लस टू फैक्टर होगा। अब एक्स प्लस टू एक फैक्टर आ गया। अब हम क्या करते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड से एक्स प्लस टू अगर फैक्टर आया है तो जो क्यूबिक पॉलिनोमियल है हमारा उसको हम डिवाइड करते हैं। क्यूबिक पॉलिनोमियल को किससे डिवाइड करेंगे, ये जो हमने एक फैक्टर लाया है, अभी कौन सा फैक्टर लाया, एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू से तुम डिवाइड करोगे और फिर ऊपर कोशेंट में तुम्हें मिलेगा एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल तो यू पीपल आर नोइंग हाउ टू फैक्टराइज क्यूबिक सॉरी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, पता है ना कौन कौन सी मेथड है हितेंद्र क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फैक्टराइज करने की, कौन कौन सी मेथड्स हैं? मैम लॉन्ग स्प्लिट में अरे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फैक्टराइज करने की फैक्टराइजेशन पूछ रही हूँ मैं, डिवीजन नहीं। मैम स्प्लिटिंग मिडिल टर्म्स। हाँ स्प्लिटिंग मिडिल टर्म और सो बाय स्प्लिटिंग मिडिल टर्म एंड इवन सम टाइम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इज देयर इन द फॉर्म ऑफ एनी आइडेंटिटी, तो बाय रीअरेंजिंग इट इन द टर्म्स ऑफ आइडेंटिटीज आल्सो वी कैन फाइंड इट आउट। ठीक है, इस तरह से हम उसको फिर जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आता है उसको फैक्टराइज करते हैं। तो हाउ मेनी फैक्टर्स वी कैन गेट फॉर अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल,
Swarnim, how many factors can we get for a quadratic polynomial? Ma'am, please repeat. How many factors can we have for a quadratic polynomial? Quadratic polynomial के लिए कितने factors हो सकते हैं? Ma'am, three. Quadratic के लिए? Ma'am, four. बहुत बढ़िया. जानवी? Two. हाँ, yes. Two factors are there for quadratic polynomial. भूल गए सर? Linear means one. Degree one होती है तो उसका one ही होता है factor. क्वाड्रेटिक के मैक्सिमम टू, क्यूबिक के थ्री, टू है ना, हाँ, और क्यूबिक के थ्री. बाई क्वाड्रेटिक के फोर होते हैं हितेंद्र. बाई क्वाड्रेटिक मीन्स जिसमें हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल इज फोर, दैट इज नोन एज बाई क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल. ओके, ठीक है. तो अभी क्यूबिक पॉलीनोमियल का फर्स्ट फैक्टर हम बाय ट्रायल एंड एरर मेथड निकालते हैं, और फिर रिमेनिंग दो फैक्टर्स जो है, दैट फैक्टर्स वी कैन फाइंड आइदर बाय स्प्लिटिंग मिडिल टर्म और बाय अरेंजिंग द टर्म्स इन द फॉर्म ऑफ आइडेंटिटी. उस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके, सो वी विल डिस्कस इट इन द नेक्स्ट क्लास एज वेल. तब तक माय डिवाइस विल गेट ओके, जो भी अभी लैपटॉप आज आ जाएगा तो फिर प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना. सो आई एम रियली वेरी सॉरी फॉर टुडेज सेशन बिकॉज इट कुड नॉट बी कंडक्टेड एज आई प्लान्ड, एंड यू पीपल मस्ट बी thinking that we will learn cubic polynomial ka factorization kaise hota hai. So I am really sorry for that, but in next class I will revise each and everything, so you need not worry about it. Okay, till then be safe, be at home, stay happy and healthy. Okay ma'am. Haan ma'am, ppt ma'am whatsapp pe bhejna hai. Haan whatsapp pe bhej dena mujhe, apni personal window pe bhejna, class group mein mat bhejna, fir bahut sara ho jayega class group mein. Yes, ma'am. Okay, और PPT और chart थोड़े properly बनाना. PPT तो चल जाएगी, proper chart. और PPT अगर आप कोई अच्छा बनाते हो presentation अगर, तो उसी को हम इसमें use भी कर सकते हैं. ठीक है? हाँ, any other question if you want to ask तो आप पूछ सकते हो. Anyone want to ask? No? Okay, so we can conclude our meeting because it's already 2:42 and you people must have to join any other meeting. Attendance already I have taken beta. Ab is advanced feature mein ek ek ka naam leke lene ki zarurat nahi hai attendance ki. Theek hai? Okay. Yes. So take care of yourself. Sai Ram. Sai Ram. All of you just yes, leave the meeting, then I will leave. All of you leave the meeting. Sai Ram ma'am. Sai Ram, Sai Ram, Sai Ram, Sai Ram.